हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है तो इसे कैसे ठीक करें, या आ भी रही है तो बहुत ही धीमी आवाज़ आ रही है, तो इसे कैसे ठीक करें और जानते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं जिससे करके आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम 2-3 स्टेप्स जानेंगे, 3-4 तरीके आपको बताएंगे जिससे कि आप उसे करके उसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आवाज़ धीमी आ रही है या नहीं आ रही है तो क्या कर सकते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो आप चेक कर लें कि आपका डिवाइस जो है किसी ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट तो नहीं है, यानी कि अगर ईयरफोन या कोई ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट तो नहीं है। होता है क्या दोस्तों, हम अनजाने में वो कनेक्ट हो जाता है और पता नहीं चलता, और आवाज़ उसमें आ रही होती है और फ़ोन में नहीं आ रही होती है, तो लगता है कि फ़ोन ख़राब हो गया या स्पीकर ख़राब हो गया। ठीक है, पहला तो यार आप ये चेक कर लें। और दूसरा क्या करना है दोस्तों, हमें फ़ोन का सेटिंग खोल लेना है। फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों क्या करना है, हमें यहाँ पे साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मीडिया है, तो ये तीनों चेक कर लेना है और यहाँ पे हमें सबको फुल कर देना है। इसे यहाँ से फुल कर दे, रिंगटोन फुल कर दे, रिंगटोन फुल कर दे, अलार्म फुल, चारों को यहाँ से आप हमें फुल कर देना है दोस्तों, ताकि इससे अगर प्रॉब्लम आ रही होगी या वॉल्यूम लो होने का समस्या के कारण अगर वॉल्यूम लो आ रही होगी तो वो सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या करना है दोस्तों, इससे भी नहीं सॉल्व हो रहा है तो यहाँ पे देखिए ऊपर में डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और देखना है कि यहाँ से डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है। अगर ऑन होगा दोस्तों तो यहाँ पे ऊपर में कहीं पे चांद का आइकन बन के आ जाएगा, तो आप समझ लीजिए कि डू नॉट डिस्टर्ब ऑन हो गया है। इस कारण से आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, या रिंगटोन या कॉल आ रहा है किसी का तो रिंगटोन नहीं बज रहा है, बहुत ही लो वॉल्यूम आएगा, या तो उसमें तो वाइब्रेशन और कॉल रिंगटोन कुछ नहीं सुनाई देता है दोस्तों। तो यहाँ से देख लेना है कि डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है, तो इसे यहाँ से हमें ऑफ़ कर लेना है। ठीक है, इसे ऑफ़ कर लेंगे। इसके बाद भी अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो बढ़िया है, नहीं हो रहा है तो हो सकता है आपके फ़ोन के स्पीकर में दोस्तों कचरा या पानी चला गया हो। तो उसे क्या करना है दोस्तों, हमें गूगल क्रोम खोल लेना है। गूगल क्रोम खोलने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है दोस्तों फिक्स माई स्पीकर। ठीक है दोस्तों, फिक्स माई स्पीकर लिख के सर्च कर लेना है। फिक्स माई स्पीकर लिख के सर्च करने के बाद दोस्तों जो पहला यहाँ पे दिख रहा है इस टाइप का वो टेक्स्ट लिखा हुआ आएगा, फिक्स माई स्पीकर करके, इस पर हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब ऐसा जो यहाँ पे बन के आ रहा है डस्ट या तो वाटर का साइन बन के आ रहा है दोस्तों, इसी पे हमें क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, जब भी इस पर क्लिक करेंगे तो एक साउंड बजने लगेगा आपके फ़ोन में। उससे पहले क्या करना है, हमको अपने फ़ोन के वॉल्यूम को फुल कर लेना है, स्पीकर के वॉल्यूम को। उसके बाद दोस्तों इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में एक साउंड बजेगा जो बहुत ही हाई पिच पे बजता है दोस्तों, जिससे कि आपके फ़ोन में पानी चला गया है अगर स्पीकर में, या डस्ट चला गया है तो वो इसके थ्रू साफ़ हो जाता है। और अगर धीमी आवाज़ आ रही है आपके फ़ोन में तो आवाज़ तेज़ आने लगेगी। ये तरीका दोस्तों बहुत ही यूज़फुल है, इससे ज़रूर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस पर क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद साउंड बजा देना है। मैं यहाँ पे नहीं प्ले कर रहा हूँ दोस्तों क्योंकि कॉपीराइट का प्रॉब्लम आ जाता है, इसीलिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको साउंड सुनाई देगी, उसके थ्रू आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इससे भी अगर नहीं होता है दोस्तों तो आपको यहाँ चेक करना है, जहाँ से किसी को हम कॉल लगाते हैं तो यहाँ पे जो स्पीकर होता है जिसके थ्रू हम सुनते हैं सामने वाले की आवाज़, तो यहाँ चेक कर लेना है कि जो स्पीकर है उसका जो छेद होता है थोड़ा छोटा छोटा, वो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। अगर नहीं दिख रहा है दोस्तों तो 100% आपके फ़ोन के ऊपर वाले स्पीकर में डस्ट चला गया है। तो इसको क्या करना है दोस्तों, आपके घर में जो आप टूथब्रश यूज़ करते होंगे, जैसे कि ये टूथब्रश है, तो यहाँ स्पीकर आपको दिख रहा होगा और ऊपर से डस्ट बहुत ज़्यादा जमने के कारण भी आवाज़ बहुत धीमी आती है, या तो कई बार नहीं भी आती है। तो इसको फ़ोन का ये टूथब्रश लेना है दोस्तों और ऐसे करके बढ़िया से ऐसे करके थोड़ी देर साफ़ करते रहना और देखते रहना है कि वो डस्ट वहाँ से हट रहा है कि नहीं हट रहा है दोस्तों। तब तक करना है जब तक कि वो पूरा क्लीन ना हो जाए। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी इससे। और नीचे वाले स्पीकर में भी अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो यहाँ भी देखना है अगर डस्ट जम गया है तो इसके थ्रू आपको कैसे भी करके साफ़ कर लेना है दोस्तों। ठीक है, तो ये सब करने के बाद दोस्तों आपका फ़ोन 100% आवाज़ देने लगेगा। और अगर इससे भी नहीं प्रॉब्लम सॉल्व होता है दोस्तों तो एक और ऑप्शन आप ट्राई कर सकते हैं। आपको क्या करना है, फ़ोन के सेटिंग्स को खोल लेना है। सेटिंग्स को खोलने के बाद एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर लेना है। एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जहाँ भी आपके फ़ोन में बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन आ रहा होगा, जहाँ कहीं भी, वैसे एडिशनल सेटिंग के सबसे लास्ट में यहाँ पे दिख रहा है, इस पर क्लिक कर लेंगे, बैकअप एंड रीसेट ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों
रीसेट फ़ोन का ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है हमें। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको फ़ोन को रीसेट नहीं करना है, हमें क्या करना है, रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक कर लेना है, जिससे कि फ़ोन के सेटिंग्स को बस हम रीसेट कर लेंगे, जिससे कि अगर कोई प्रॉब्लम आ रहा हो सेटिंग्स के कारण तो वो सॉल्व हो जाएगा। तो रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन का जो पासवर्ड है वो वहाँ पर डाल देना है। उसके बाद फ़ोन के सेटिंग्स को रीसेट कर लेना है, जिससे कि अगर सेटिंग्स के कारण कोई प्रॉब्लम आ रही होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी। और इसके बाद दोस्तों आपको एक बार फ़ोन स्विच ऑफ करके ऑन भी कर लेना है। तो आपका इसमें से कोई ना कोई स्टेप्स जो है वो ज़रूर काम आएगा और आपके फ़ोन को ठीक कर देगा। अगर इन सब स्टेप्स को फॉलो करने के बाद भी आपका फ़ोन अगर ठीक नहीं हो रहा है दोस्तों, आवाज़ नहीं आ रही है, तो आपके फ़ोन का स्पीकर हो सकता है ख़राब हो गया होगा। तो उसे आप अपने नज़दीकी सर्विस सेंटर में जाके चेंज करवा लें, क्योंकि जितने स्टेप्स हमने यहाँ पे बताए हैं उसमें से कोई ना कोई स्टेप आपके काम ज़रूर आएंगे। अगर नहीं हो रहा है तो ज़रूर आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ गया होगा, तो जो कि आपको स्पीकर बदलने के बाद ही वो ठीक होगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपका प्रॉब्लम इस वीडियो को देखने के बाद अगर सॉल्व हो जाता है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और उस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दें। और इसी तरह की यूज़फुल वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।